अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब बिल्कुल ठीक और खैरियत से होंगे। दोस्तों मेरा नाम है सालिम मोहम्मद अवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अवान व्लॉग। दोस्तों आज 24 तारीख 10वां महीना 2025 और हस्ब मामूल जुम्मे का दिन और आज भी मैं मौजूद हूँ नाना गोल्ड फार्म पे माशाल्लाह से। दोस्तों बहुत ही कम वक्त में नाना गोल्ड फार्म ने अपना लोहा मनवाया है इस टाइम अपनी मार्केट के अंदर। बहुत ही दोस्तों बेहतरीन और आला शो करवा रहे हैं शौकीनों को। ऐसा नायाब और ख़ूबसूरत और आला माल दोस्तों सिर्फ आपको नाना गोल्ड फार्म पे दस्तयाब होता है। और दोस्तों रेट आप सुनेंगे इंशाल्लाह आप हैरान और परेशान हो जाएंगे। दोस्तों ये यहाँ वो रेट दिए जाते हैं। बकरियों की नस्लें चेक करें दोस्तों माशाल्लाह से, ये देखें दोस्तों माशाल्लाह से बीतल आपको मिलेगी, कामोरियाँ आपको मिलेंगी, मक्खीना आपको मिलेंगी और ये देखें सिंध की ब्रीड भी खड़ी है दोस्तों। बहुत ही अच्छे हैवी स्ट्रक्चर बेहतरीन वजूद की आला नस्ली चीज़ें दोस्तों आपको यहाँ देखने को मिलेंगी दोस्तों माशाल्लाह से। दोस्तों हर जुम्मे को मैं आता हूँ और इतना ही रेवड़ दोस्तों हर जुम्मे को यहाँ मिलता है और अल्हम्दुलिल्लाह अगले जुम्मे को मैं आता हूँ तो दोस्तों वो चेंज हुआ होता है। तो इस माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा कसीर तादाद में इनके पास माल होता है और दोस्तों बहुत ही आला चीज़ें आपको मिलेंगी। दोस्तों कोशिश किया करें, वीडियो को पूरा देखा करें, इंतहाई आला नस्ली माल आपको देखने को मिलेगा। बाद वक़्त ऐसा होता है कि ओ भाई बस कर दे, बहुत ही मस्ती पूरा उठा के खुरलियाँ फेंक रही है चीज़ें। तो दोस्तों कोशिश करें पूरा का पूरा माल देखने की कोशिश करें। ऐसा दोस्तों माल ज़्यादा है, मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि ये जो आज के व्लॉग है दोस्तों ये 2 पार्ट में दिखाया जाएगा। बहुत सारा माल है दोस्तों, वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। तो आज आधा पार्ट आपको आज मिलेगा और पार्ट 2 इंशाल्लाह आपको कल मिलेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह आप पार्ट 2 भी देखेंगे। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ। अच्छा स्क्रीन के ऊपर दोस्तों इनका नंबर चल रहा होगा, 2 नंबर चल रहे हैं दोस्तों। एक पे रब्ता करें, अगर उस पर आपका रब्ता नहीं होगा तो दोस्तों आप दूसरे नंबर पर रब्ता करके इनसे इंशाल्लाह इनसे मिल सकते हैं। इनकी लोकेशन है दोस्तों कस्बा मोड़, कस्बा कॉलोनी इनकी लोकेशन है। औरंगी टाउन भी इसको कहते हैं, कट्टी पहाड़ी के आसपास का इनका इलाका है। रेंजर हेडक्वार्टर ये करीब पड़ता है। तो जिस दोस्त को भी आना हो शॉर्टकट में औरंगी टाउन कस्बा कॉलोनी बनारस के पास आप इनको रब्ता कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। इंशाल्लाह ये आगे आपको डायरेक्शन देंगे और गाइड करेंगे और ले आएंगे। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ। चलिए जी माशाल्लाह दोस्तों आपको मैं एक गुलाबी बकरे का शौक़ करवा रहा हूँ। आप बकरे का हुस्न चेक करें माशाल्लाह से, बहुत ही प्यारी चीज़। आप इसको नगीना कह सकते हैं, आप इसको हीरा कह सकते हैं। बच्चे का बॉडी स्ट्रक्चर चेक करें, बच्चे का वजूद देखें आप। और सबसे प्यारी चीज़ दोस्तों इसकी आँखें और उसके सींग देखें यार माशाल्लाह से। गुलाबी के सींग आपने देखे होंगे, खड़े होते हैं या टेढ़े होते हैं, जैसे भी होते हैं। इसके सींग देखें माशाल्लाह से, सींगों की क्वालिटी ये देखें दोस्तों माशाल्लाह से, बहुत ज़बरदस्त चीज़, बहुत ही आला। झालर देखें माशाल्लाह से, बिल्कुल हिलती हुई लटकती हुई झालर। बॉडी पॉइंट के अंदर भी देखें माशाल्लाह से, बहुत प्यारी आला चीज़ माशाल्लाह से दोस्तों, शौक़ की चीज़ है। चलते हैं जी इसकी डिटेल की तरफ। हाँ भाई साहब क्या है, खीरे दांतों में क्या है ये दोस्तों? बिल्कुल फ्रेश दो, बिल्कुल जवानी की दहलीज पे अभी इसने समझे कि पाँव रखना शुरू किया है। और बहुत ही अलग चीज़, ब्रीडिंग पर्पज़ के लिए भी बहुत ही ज़बरदस्त आपके लिए मिलेगा। और अगर कुर्बानी 2026 में यूज़ करना चाहेंगे दोस्तों उसके लिए भी बहुत बेहतरीन चीज़ है। अगर आपके पास बकरियों का सेटअप है, गुलाबी माल आपने रखा हुआ है तो दोस्तों इसकी जो ब्रीड आएगी वो इंशाल्लाह बहुत ही आला और बेहतरीन और नायाब होगी। तो चलें चलते हैं दोस्तों अभी इसकी डिमांड की तरफ। क्या भाई डिमांड में क्या कर रहे हो इसको? चलें दोस्तों ये चीज़ है 60,000 के अंदर ये नायाब नस्ली और असली बच्चे ये आपको मिलने वाला है सिर्फ 60,000 के अंदर। दोस्तों कराची में डिलीवरी फ्री है, बाकी ऑल ओवर कराची से बाहर को लेके जाएगा तो दोस्तों या उस तक पहुंचा दिया जाएगा, लेकिन मुख्तसर से चार्जेस के बाद। बहुत ही बेहतरीन चीज़ है दोस्तों, शौक़ की चीज़ आपको दिखा रहा हूँ। चलें जी शुक्रिया भाई। चलें दोस्तों माशाल्लाह से आपको हुस्न की शहज़ादी दिखाने वाला हूँ माशाल्लाह से। गुलाबी बकरे के बाद आपको गुलाबी टेढ़ी माशाल्लाह से, बहुत ही प्यारी चीज़, बहुत ही प्यारा स्ट्रक्चर, बहुत ही प्यारे वजूद की बनी बकरी माशाल्लाह से। ऐसी बकरी को दोस्तों करीब ला के बताना जो है ना वो बनता है दोस्तों माशाल्लाह। हुस्न चेक करें, है बहुत शपाटर है, बड़ी मुश्किल से इसको जो है ना पकड़ के ला पे यहाँ कंट्रोल किया। अब ये जब तक दाना खाएगी जब तक चलेगी वही पकड़ना, इसको गायब नहीं हो जाए दोबारा से। दोस्तों माशाल्लाह से बॉडी स्ट्रक्चर चेक करें, फेस चेक करें, कान देखें और इसके सींग देखें दोस्तों, बिल्कुल गुलाबी और बिल्कुल मुड़े हुए कान दोस्तों। कानों की क्वालिटी भी अच्छी है। अच्छा दोस्तों हवाने की तरफ चलें दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह से खुदा की कुदरत देखें आप, 4 थनों वाली बकरी है। तो ये भी एक माशाल्लाह से एक नायाब चीज़ है। हवाना वगैरह देखें माशाल्लाह से इसका। चलते हैं इसकी बाकी डिटेल की तरफ, डिटेल मालूम करते हैं। भाई दांतों में क्या है ये? 4 दोस्तों, दांतों में 4 फ्रेश बिल्कुल जवान पट है माशाल्लाह से। अच्छा पहले ब्याज दिया हुआ इसने कोई? सेकंड टाइमर हो गया आई थिंक। चलें सेकंड टाइमर है। चलें दोस्तों माशाल्लाह से 2 महीने की ये गबन बकरी आपको मिल रही है, 4 दांतों के अंदर, सेकंड ब्याज के अंदर।
अब हमारा देखें दोस्तों माशाल्लाह से बहुत प्यारी चीज़। अच्छा ये ज़ाहिर भी देखें, जो लोग समझते हैं वो इसको समझ जाएंगे, बिल्कुल ज़ाहिर बकरी है, बहुत ही आला वजूद। ऊपर से दोस्तों आपको चेक कराऊँ, बिल्कुल माशाल्लाह से मक्खन मलाई जैसे दोस्तों इसका वजूद है, बहुत ही खूबसूरत चीज़ माशाल्लाह माशाल्लाह। चलें जी चलते हैं। अच्छा भाईजान ये अभी तारीफ़ें मैंने कर दी है तो रेट ये ना हो कि 80 85 90 ऐसा नहीं करो। हाँ ओए हो यार, ये तो तोड़ के रख देते हो भाई। जब ये चीज़ें आप बताते हो ना तो बस दिल खुश हो जाता है यार, शौकीनों को शौक भी अच्छा मिल जाता है। दोस्तों ये बकरी इस क्वालिटी के अंदर, इस कलर के अंदर, इस वजूद के अंदर, सिर्फ़ और सिर्फ 40,000 के अंदर दोस्तों, बड़ी बात नहीं कर रहा। ये किसी व्यापारी के पास होती ना, नॉर्मल किसी जैसे लोग बेचते हैं तो ये 60,000 इसकी नॉर्मल आम जो फेंकने वाले रेट होते हैं ना दोस्तों वो होते हैं। सिर्फ 40,000 के अंदर दोस्तों ऐसा माल, ऐसा शौक आपको नाना गोड फार्म पे मिलेगा माशाल्लाह। बहुत ही आला, बहुत ही बेहतरीन दोस्तों, ये शिकार है आपके लिए। चलें ये शुक्रिया भाई। दोस्तों माशाल्लाह से एक गुलाबी के बाद उसी तरह की दूसरी बकरी मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये भी एक अच्छी है माशाल्लाह से। वो टेडी के अंदर थी दोस्तों, ये वजूद इसका टेडी का है, लेकिन कानों की तरफ से थोड़ी टापरे हो गई है वजूद के हवाले से माशाल्लाह से। ये भी एक अच्छी चीज़ है, बेहतरीन चीज़ है। डिटेल के हवाले से इसका पूछते हैं भाई साहब, क्या भाई दांतों में क्या है ये? दोस्तों दांतों में ये दो है, ठीक है। अब पहचान मैं आपको कराता हूँ दोस्तों। कुछ लोग कहते हैं टेडी टापरियाँ सब एक होती हैं, ऐसा नहीं है। जो गुलाबी थी जो मैंने आपको दिखाई वो टेडी के अंदर थी, अब ये टापरी के अंदर है दोस्तों। देखें जैसी चीज़ वैसे इंशाल्लाह इसके रेट भी होंगे। देखें कान इसके थोड़े से ढले हुए हैं, ठीक है। अगर ये कान सीधे होते या खड़े होते ना दोस्तों तो ये टेडी के अंदर शामिल हो जाती। सींगों के हवाले से देखें माशाल्लाह से अच्छी चीज़ है। वजूद भी बकरी ने अच्छा बनाया हुआ है, कोई कमज़ोरी नहीं, कोई इसके अंदर हड्डियों वड्डियों का ढांचा वांचा नहीं, माशाल्लाह से अच्छी प्लाई के ऊपर पली हुई बकरी है ये। और दांतों में क्या बताइए? दो दांतों दोस्तों, बिल्कुल 2 दांत के अंदर जवान बकरी है ये। चलें जी अब चलते हैं इसके इसका क्या फर्स्ट टाइम है सेकंड है ये? फर्स्ट टाइम है लेकिन ये खाली का शो है। अच्छा दोस्तों ये पहले इसने ब्यात नहीं दिया, बिल्कुल पट है तो फिर इसका जो है ना हवाना दिखाना बनता है दोस्तों। फर्स्ट टाइमर है और ये अभी हीट पे आई हुई है दोस्तों। आपके लिए एक बेनिफिट होता है कि पट अपनी हीट पे आई हुई है, अपनी मर्ज़ी के ब्रीडर से इसको क्रॉस कराएं और अपनी मर्ज़ी का जो है ना वो आप इससे ब्रीड हासिल कर सकते हैं। तो चलें जी चलते हैं इसकी डिमांड की तरफ। क्या कर रहे हैं भाई? सिर्फ 30,000 के अंदर दोस्तों ये बकरी आपको मिलेगी माशाल्लाह से। हीट पे आई हुई बकरी, आप इसको फ़ौरन जाके अपनी मर्ज़ी के बकरे से क्रॉस करवा के अपनी मर्ज़ी की नस्ल हासिल कर सकते हैं। चलो जी शुक्रिया, ज़बरदस्त हो गया जी माशाल्लाह माशाल्लाह। दोस्तों 2 बच्चों के साथ मैं आपको बकरी दिखाने वाला हूँ। बच्चों को देखें माशाल्लाह से, बच्चों की क्वालिटी चेक करें, कलर प्रिंट के हवाले से चेक करें माशाल्लाह दोस्तों। डबल हड्डी के ये बच्चे बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही आला और बेहतरीन जो हड्डी के बच्चे हैं माशाल्लाह दोस्तों, बहुत ही आला। कलर के हवाले से देखें दोस्तों, तकरीबन इनका मिलता जुलता कलर है। माथा चेक करें और कानों के हवाले से देखें दोस्तों, माशाल्लाह से बेहतरीन चीज़। अच्छा ये दोस्तों ये बकरी है इनकी माशाल्लाह से। बकरी भी एक अच्छे वजूद के अंदर, अच्छे स्ट्रक्चर के अंदर इस टाइम खड़ी है। बाकी हवाने के हवाले से बात करेंगे दोस्तों, माशाल्लाह से बहुत ही बड़े अच्छे लिबास की बकरी है। दूध के हवाले से भी इंशाल्लाह बेहतरीन है, बच्चों को अच्छा पालेगी और इंशाल्लाह बच्चों को पिला के भी आपके इंशाल्लाह चाय पानी का गुजारा चलेगा। बाकी चलते हैं जी आप बकरी की डिटेल की तरफ। माशाल्लाह से बकरी बहुत ज़बरदस्त आला बच्चों के साथ। बकरी दांतों में क्या है भाई साहब? दोस्तों बिल्कुल जवान बकरी 4 दांतों में इस टाइम ये मौजूद है। देखिए माशाल्लाह दोस्तों, ये होता है बच्चों की क्वालिटी, माँ की क्वालिटी, बच्चों को रच के दूध पिलाने वाली। कुछ बकरियां होती हैं वो परेशान करती हैं, पकड़ के बच्चों को दूध पिलाना पड़ता है, लेकिन ये माशाल्लाह से देखें खुद ब खुद बच्चों को दूध पिलाने की तरफ जाती है। अच्छा इससे ये फ़ायदा होता है, बच्चे जैसे दूध पीते हैं तो ऊपर से जो है ना और उतारना शुरू कर देती है बकरी माशाल्लाह से। अच्छा दांतों में 4 बताइए। चलो जी माशाल्लाह। और अब क्या डिमांड कर रहे हैं इसकी ये बताओ? बच्चों की कीमत मांग रहा हूँ मैं जी, क्या बता? 55,000। अरे दोस्तों माशाल्लाह से बकरी चेक करें, बच्चे चेक करें और बकरी के नीचे हवाना चेक करें यार दोस्तों। हवाने के हवाले से फिर आएंगे तो फिर ये पीछे से भी देखिए माशाल्लाह से बहुत ही माशाल्लाह से बड़े हवाने की बकरी, सिर्फ और सिर्फ 55,000 के अंदर भाई। 55,000 के अंदर दोस्तों ऐसी लॉटरी आपको सिर्फ और सिर्फ नाना गोल्ड फार्म पे मिलेगी दोस्तों। ये बच्चे आप सिर्फ 2 महीने रखें, ये 55,000 के बिकेंगे। सिर्फ 2 महीने के बाद ये बकरी आपके लिए फ्री हो जानी है। तो माशाल्लाह से ऐसे ऐसे सौदे, ऐसे नगीने, ऐसे शिकार आपको सिर्फ सिर्फ नाना गोल्ड फार्म पे दस्तयाब हैं दोस्तों। माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त, बहुत ही आला। चलिए भाई शुक्रिया। चलें जी माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, आज जो बच्चों वाली बकरियों के माशाल्लाह से बाहर आने शुरू होगी, बहुत ही ज़बरदस्त आला वजूद और आला क्वालिटी की आपको मैं बकरी दिखा रहा हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त वजूद के अंदर बकरी है और बच्चा देखें माशाल्लाह से, बच्चा मादी है दोस्तों। बच्चे की क्वालिटी देखें, माँ से आला क्वालिटी का जो दोस्तों ये बच्चा इस टाइम पे माशाल्लाह से बच्ची मौजूद है। कानों की पट्टियाँ चेक करें,
दूध के हवाले से भी इंशाल्लाह ये पीने वाले लग रहा है। देखें कैसे चूस रहा है माशाल्लाह से उंगली, वजूद चेक करें माशाल्लाह से। हवाना देखें, ये टूट पड़ा है भाई माशाल्लाह से। ये लो दोस्तों, जो बकरी बच्चे को दूध पिलाती है वो आप समझ आएंगे, वो बकरी भी प्योर और बच्चा भी जो है वो उसका अपना ही है। वरना यहाँ की बकरी अलग होती है, बच्चा अलग जोड़ के जो है जोड़ी बना के भाई ये इसका बच्चा है, इसको सेल कर दिया। ऐसा नहीं है बिल्कुल भी, जो चीज़ है प्योर चीज़ है और यहीं आपको मिलेगा माशाल्लाह से। बकरी का हवाना चेक करें माशाल्लाह से, फुल भरा हुआ हवाना है, कोई रुका हुआ नहीं है दोस्तों। ये सुबह पिलाया और अभी इसको पिलाने के चक्कर में इंशाल्लाह अभी ये वीडियो बनेगी, इसके बाद इसको पिला दिया जाएगा। बकरी का फेस चेक करें, बिल्कुल जवान बकरी दोस्तों माशाल्लाह से। दांतों में क्या बताइए दोस्तों, दांतों में बकरी 4 है और माशाल्लाह से अच्छे वजूद के अंदर मौजूद है इस टाइम पे। और अच्छा, ये बच्ची कितने दिन की है भाई? ये 10 दिन दोस्तों तकरीबन ये 10 से 15 दिन की बकरी है माशाल्लाह, बच्ची है। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही ज़बरदस्त। क्या कीमत? बिल्कुल मिठाई वाली कीमत बतानी है भाई। सिर्फ और सिर्फ 45,000। अरे यार ये देखो माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, सिर्फ 45,000 के अंदर ये बकरी बच्ची के साथ आपको मिलने वाली है। एक थन बच्चे को पिलाएं, दूसरा थन दोस्तों आप घर में इस्तेमाल करें। आपके घर की जितनी भी ज़रूरत है इंशाल्लाह चाय की और 1-2 बच्चों को पिलाने के हवाले से बकरी इंशाल्लाह आपका साथ देगी। बकरी जो है इंशाल्लाह वजूद के अंदर बेहतर है। थोड़ा सा आप इसको खुराक अच्छी देंगे, थोड़ा सा इसके खुराक वगैरह के हवाले से ख्याल करेंगे दोस्तों, ये दूध में और अच्छी हो जानी है इंशाल्लाह। बहुत ही ज़बरदस्त बेहतरीन सौदा। चलें जी, अल्लाह हाफिज़। चलें दोस्तों, एक और बकरी आपको दिखा रहा हूँ, अच्छे बड़े वजूद के अंदर जम्मू बकरी है। ये बहुत ही बेहतरीन चीज़ माशाल्लाह से और भरा हुआ वजूद है और तकरीबन तैयारी के आसपास है। इसके हवाले से इसकी डिटेल लेते हैं। बकरी की हाइट चेक करें, बकरी की लेंथ चेक करें माशाल्लाह दोस्तों, बिल्कुल जो सिंध की देसी बकरियाँ होती हैं ना दोस्तों, वो चीज़ है। अच्छा चलते हैं अब थोड़ा सा हवाने की तरफ। माशाल्लाह से देखते हैं दोस्तों, हवाना भरपूर बना रही है। थन भी इसके देखें माशाल्लाह से, लिबास इसका अच्छा बनेगा, जिससे ज़ाहिर हो रहा है कि इंशाल्लाह बकरी जो है वो दूध के अंदर आपको कोई किसी किस्म की शिकायत नहीं देगी, कोई कमी नहीं देगी माशाल्लाह से। बकरी थोड़ा सा ऊपर ला के दिखाऊँगा दोस्तों, ये देखें माशाल्लाह से बड़े पेट की बकरी है दोस्तों। अब चलते हैं जी बाकी इसकी डिटेल की तरफ। अब भाई दांतों में क्या है ये? दांतों में अभी 8 हो गई है दोस्तों, दांतों में 8 है। 8 बकरी बिल्कुल जवान होती है, कोई इसके अंदर परेशानी नहीं है। उम्र के वास्ते 8 दांत जो होते हैं दोस्तों, तकरीबन 2 से 2.5 साल के अंदर बकरी के हो जाते हैं। 2.5 नहीं तो तकरीबन ये 28 महीने की उम्र के अंदर ये 8 दांत बकरी का कंप्लीट हो जाते हैं। बकरी माशाल्लाह से सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो, खाने पीने का आपने अच्छा ख्याल किया तो दोस्तों बकरी 15-15, 16-16 साल तक जो है वो बच्चे देती रहती है, किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं होती। बाकी बकरी का वजूद अच्छा बना हुआ है। अच्छा क्या भाई गबन क्रॉस के हवाले से क्या कहानी है इसकी? ये बस 4 से 5 दिन लेगी दोस्तों बिल्कुल तैयारी पे आई हुई बकरी है। मैक्सिमम हफ्ता है। तो बाकी दोस्तों माशाल्लाह से तैयारी पे आने वाली बकरी है। इनके मुताबिक कम से कम हफ्ता 10 दिन की कहानी लग रही है। बाकी 1-2-4 दिन ऊपर नीचे होने के जो है वो अल्लाह को ही पता होता है। बाकी बकरी बिल्कुल माशाल्लाह से रेडी टू ब्रीड है दोस्तों माशाल्लाह से। हवाना देखें दोस्तों, आपके सामने तैयारी पे आ रहा है हवाना आस्ता आस्ता इंशाल्लाह। ये तो 4 दिन के अंदर हवाना और बेहतरीन की तरफ आ जाएगा तो बकरी इंशाल्लाह डिलीवरी के करीब पहुंच जाएगी। बहुत ही प्यारी चीज़ है दोस्तों माशाल्लाह से। बस थोड़ा सा ये है कि मेकअप नहीं किया हुआ, जैसे लोग मेकअप करके बकरी खड़ा करते हैं, नहला धुला के चम्पियाँ शम्पियाँ करके। बस जैसे दोस्तों इनके पास आता है माल, अपना मुख्तसर सा उसके अंदर फ़ायदा रख के, 2-4 पैसे की आमदन रख के, रोज़ी रोटी रख के दोस्तों बकरी के हवाले कर देते हैं माशाल्लाह से। चलिए जी, मिठाई बताएं क्या डिमांड है इसकी? 55,000 या दोस्तों सिर्फ 55,000 के अंदर ये बकरी। दोस्तों वैसे तो 2 बच्चे तो नॉर्मल होते हैं, लेकिन कंडीशन जो इसकी बता रही है इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो ये 3 भी दे सकती है, वरना 2 तो बच्चे इंशाल्लाह इसकी नॉर्मल से होते हैं। बाकी दोस्तों हवाने के हवाले से मैं बार बार आपको इसलिए बता रहा हूँ, बकरी दूध के हवाले से इंशाल्लाह बेहतरीन है। 55,000 के अंदर दोस्तों ये सौदा आपके लिए बिल्कुल वारे का और इंशाल्लाह फ़ायदा का सौदा है। बकरी ले जाए इंशाल्लाह 4-5-10 दिन के अंदर अंदर इंशाल्लाह डिलीवरी देगी दोस्तों। बच्चे जो होंगे ना दोस्तों इंशाल्लाह वो आपको 2 से 3 महीने के अंदर बकरी फ्री करा देने इंशाल्लाह। चलें जी, बेहतरीन सौदा ज़बरदस्त हो गया आला जी। चलें दोस्तों, आपको एक और बकरी दिखा रहा हूँ माशाल्लाह से, गुलाबी के अंदर ये इस टाइम मौजूद है। और बकरी की क्वालिटी आप दूर से देख रहे होंगे, ये हड्डियाँ वड्डियाँ निकली हुई हैं, लेकिन दोस्तों ये हड्डियाँ फ़ायदे वाली हड्डियाँ, ये कमज़ोरी वाली हड्डियाँ नहीं है। अब मैं जब बकरी के करीब जाऊँगा ना तो आपको समझ आ जाएगी कि बकरी की क्या कंडीशन और क्या स्टोरी है। चलें पहले चलते हैं जी, बकरी की डिटेल पता करते हैं। दांतों में क्या है भाई साहब? दांतों में 6 दोस्तों दांतों में 6 है, जवान बकरी है माशाल्लाह से। अच्छा अब आते हैं दोस्तों इसकी जो एक्चुअल डिटेल है ना, जो फ़ायदेमंद ये हड्डियाँ निकल रही हैं दोस्तों माशाल्लाह से, बिल्कुल बकरी तैयारी पे आ रही है। पेड़ इसने नीचे फेंक दिया है। अब ये देखें दोस्तों, ये चीज़ है, ये देखें, जो समझने वाले हैं दोस्तों, कांटला बिल्कुल इसका टूट चुका है। ये उंगलियां मेरी मिल रही हैं ऊपर से, ये देखें, और ये ऊपर का कांटला भी तकरीबन हिल रहा है। और ये देख सकते हैं आप माशाल्लाह से बच्चों की सफाई की तरफ। हवाना इसका तकरीबन बन चुका है दोस्तों।
इसकी तकरीबन क्या आपको क्या लगता है कब तक डिलीवर कर जाएगी ये? ये ज़्यादा से ज़्यादा हफ्ता लेगी। दोस्तों हफ्ते के अंदर अंदर की कहानी लगती है मुझे, जैसे ये कह रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा हफ्ता लेगी, वाकई में ये हफ्ते के अंदर की कहानी है। जिस हिसाब से बकरी अपना कंडीशन बता रही है, कांटा वांटा इसने बता दिया, पेड़ इसका तकरीबन नीचे की तरफ आ चुका है, तो इंशाल्लाह ये आपको फ़ायदा देने वाली बकरी है दोस्तों। बाकी बकरी की क्वालिटी अच्छी है, सींग वगैरह देखें बिल्कुल गुलाबी, खुर गुलाबी, बकरी का अपना वजूद वाइट है। हवाना चेक करें माशाल्लाह से गुलाबी हवाना है इसका, गुलाबी नोज़, गुलाबी इसकी जो है ना वो लिप्स है माशाल्लाह से देखें। अच्छा क्या है भाई, डिमांड की तरफ आओ ना, क्या बता रहे हो? सिर्फ और सिर्फ 50,000। या दोस्तों 50,000 के अंदर बिल्कुल डिलीवरी के करीब आई हुई बकरी दोस्तों आपको मिल रही है माशाल्लाह से, बहुत ही प्यारी चीज़ है दोस्तों। अच्छा बकरा पता है किसके कौन सा लगा हुआ था इसको? गुलाबी लगा हुआ है दोस्तों माशाल्लाह से ये गुलाबी, क्योंकि ये जिस रेवड़ से आई उनके पास गुलाबी माल था, गुलाबी बकरा इसको क्रॉस किया हुआ है दोस्तों। बकरी की क्वालिटी के हवाले से चेक करें, 2 गुलाबी बच्चे भी दोस्तों आपके आ गए ना, तो वो एक बच्चे की जो कीमत है ना दोस्तों, अच्छी ब्रीड जो होती है गुलाबी, वो एक बच्चा 40-45 का होता है। तो ये दोस्तों आपके लिए एक बेहतरीन शिकार। दोबारा से मैं कीमत आपको बताने वाला हूँ, क्या कर रहे हो भाई डिमांड? 50,000। सिर्फ 50,000 के अंदर दोस्तों ये बेहतरीन और लश्कारे मारती चीज़ आपको मिलने वाली है। चलें जी, बहुत बहुत शुक्रिया, ज़बरदस्त। चलें जी दोस्तों, माशाल्लाह से माशाल्लाह आपको मैं एक डायनासोर टाइप की, ऊँट टाइप की, आप समझिए गाय भैंस में दिखा रहा हूँ। खलील भाई थोड़ा सा बैठे, बंदों को इसके कद के हवाले से पता चला। ये देखें दोस्तों, अब ये बैठा हुआ है ना, इसके सर से ऊपर जो है ना बकरी जा रही है माशाल्लाह माशाल्लाह। कैमरा भी दोस्तों बिल्कुल सीधा है, कोई यूं करके एंगल वेंगल चेंज नहीं है दोस्तों, बिल्कुल सीधा कैमरा है। बकरी की हाइट, बकरी की लेंथ, बकरी का वजूद देखें दोस्तों, डायनासोर टाइप की बकरी है दोस्तों। मैं आपको इस टाइम दिखा रहा हूँ नाना गोड फार्म पे, बहुत ही आला चीज़। कीमत सुनेंगे दोस्तों आपके होश उड़ जाएंगे इस बकरी के। चलें बाकी चलते हैं जी अब इसकी खसूसियात की तरफ। दोस्तों 5 फेस की बकरी यार माशाल्लाह माशाल्लाह, फेस चेक करें, बारोब जिस तरीके से बकरियां होती हैं दोस्तों, ये पंजाब की ब्रीड है, बीतल के अंदर आप किसको कह सकते हैं माशाल्लाह से, बहुत ही आला ये वो दोस्तों वजूद बनाया है जिस तरीके से बीतल टाइप के बड़े बकरे होते हैं ना, जो जिनके शो किया जाता है या जिनके जो है वो मेले लगते हैं दोस्तों, ये उस टाइप की बकरी मैं आपको दिखा रहा हूँ। प्रिंट के हवाले से चेक करें, बहुत ही खूबसूरत अबलग प्रिंट बकरी का आया हुआ है, बहुत ही बड़ा वजूद है माशाल्लाह दोस्तों। ये देखें आप माशाल्लाह से। अच्छा ये जिससे थोड़ा सा लाया दोस्तों, उस बंदे ने शायद इसकी केयर थोड़ी हल्की की है, लेकिन बकरी बहुत प्यारी चीज़ है। बकरी दोस्तों जो भी लेगा ना इंशाल्लाह, थोड़ा सा इसके साथ आपने टोटके अप्लाई करने, बकरी दोस्तों ये लाखों की बकरी आपको देने वाला हूँ। थोड़ा सा आपने मेहनत करनी है, ये बकरी लाखों में निकलती है दोस्तों। इसकी जब रेट सुनते हैं हम लोग खुद हैरान होते हैं कि यार ये बकरी इतनी महंगी कैसे होती है, लेकिन आपको यहाँ पे दोस्तों बिल्कुल कोड़ियों को भाव मिलने वाली है बकरी है माशाल्लाह से। दांतों में क्या भाई, अब इस तरफ आओ दोस्तों, दांतों में 6 है, बिल्कुल जवान बकरी है माशाल्लाह से। अच्छा कि खाली क्रॉस का क्या कहानी है? ये भी 1 हफ्ता पहले क्रॉस कर तकरीबन दोस्तों 1 हफ्ते की कहानी है क्रॉस की, वो आप समझ सकते हैं। फिर बाकी हवाना जो है दोस्तों इसका सूख चुका है, थोड़े से टोटकों वगैरह की ज़रूरत पड़ेगी दोस्तों, थोड़ी सी मेहनत करेंगे। मैं बार बार कह रहा हूँ कि दोस्तों ये बकरी लाखों वाली बकरी आपको मिलने जा रही है। चलें जी चलते हैं आप इसकी कीमत की तरफ। भाई क्या कीमत कर रहे हो इसकी? सिर्फ और सिर्फ 65,000। या दोस्तों 65,000 के अंदर ये बकरी, मैंने आपको कहा ना आप कीमत आपको दिखाऊंगा, आप एक मरतबा चौंक जाओगे, परेशान हो जाओगे यार 65,000 के अंदर ये ऊँट आपको मिलने वाला है दोस्तों। इसको अभी सीधा कांटे पे भी खड़ा करो ना दोस्तों, ये 1 मन से ऊपर जो है ना इसका साबुत गोश्त है दोस्तों, ये गारंटी वाली चीज़, 1 मन से ऊपर इसका साबुत गोश्त आएगा। बाकी आपको 65,000 के अंदर ये बकरी आपको मिल रही है दोस्तों। कट्टू के भाव भी जो है ना दोस्तों, ये सस्ती यूँ फेंक रहे हैं बकरी को माशाल्लाह से। उसकी वजह ये है कि इनको सस्ती मिलती है और ये सस्ती जो है ना आगे शौकीनों को शौक करवा देते हैं दोस्तों। बहुत बेहतरीन चीज़ है, आला चीज़। चलें जी शुक्रिया होगा जी दोस्तों, माशाल्लाह माशाल्लाह। चलें दोस्तों आपको मैं वो चीज़ दिखा रहा हूँ कि जो शौक़ वाली चीज़, जो रखने वाली चीज़ और जिसकी जितनी तारीफ़ की जाए ना दोस्तों वो कम है। बंदा पीछे छुपा हुआ भाई, बिल्कुल ये देखें, बिल्कुल छुपा हुआ बंदा वजूद दोस्तों, बहुत ही आला, बहुत ही बेहतरीन हाइट का और बहुत ही बेहतरीन स्ट्रक्चर कद का बच्चा मैं आपको दिखा रहा हूँ। बकरा माशाल्लाह से बहुत ही हैवी ब्रीडर है दोस्तों। जिसके पास बकरियाँ हैं दोस्तों उसके लिए भी बहुत ज़बरदस्त चीज़, कुर्बानी के हवाले से आप इसको यूज़ करें, बहुत ही आला। अच्छा ये चीज़ वही दोस्तों फिर करीब जाना बनता है। चलें दोस्तों अब आते हैं इसकी खसूसियात की तरफ दोस्तों। माशाल्लाह से भरा हुआ वजूद है, बेहतरीन, बहुत ही अच्छे माशाल्लाह, मोटे हाथ पैर का ये बच्चा है। ब्रीडिंग पर्पज़ के लिए बहुत ही आला, बेहतरीन, ज़बरदस्त। आंखें चेक करें दोस्तों माशाल्लाह, मुंह चेक करें, फेस चेक करें, निकोड़ा, झालर, कान की पट्टियाँ, सींग दोस्तों, हर वो पॉइंट इस बकरे में इस टाइम शामिल है माशाल्लाह से, जो है ना इसकी पॉइंटों को, इसके खसूसियात को उजागर करता है दोस्तों। बहुत ही आला चीज़ है दोस्तों, ब्रीडिंग पर्पज़ के लिए बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही बारोब बकरा मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों माशाल्लाह से, बहुत ही बेहतरीन ज़बरदस्त चीज़ है। अच्छा चलते हैं अब इसी डिटेल की तरफ। बाकी क्या डिमांड कर, ओह सॉरी, डिटेल में क्या है भाई, ये दांतों में क्या है? ये अभी फ्रेश 4 हुआ है यार दोस्तों इस वजूद का बच्चा अभी जो आगे 4 हुआ है,
तो आप देखोगे जब ये 6 दांत को पहुँचेगा, जब ये 8 दांत को पहुँचेगा दोस्तों, इसका आलम क्या होगा। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही अच्छी पली हुई चीज़ है दोस्तों। चलते हैं अब इसकी डिमांड की तरफ। हाँ भाई, क्या डिमांड कर रहे हो ये? सिर्फ और सिर्फ 130 दोस्तों, 130 इसकी डिमांड आ गई और माशाल्लाह से बहुत ही आला बेहतरीन। चले जी 130। अच्छा नहीं, बात सुनो ना, 130 तो आपने बता दिया यार, फिर कैसे पता चलेगा कि ये नाना गोड फार्म पे खड़ा है, हैं? बताओ ना। 20 कर दिया बस। चले दोस्तों, आपके लिए यहाँ से भी जो है ना शॉर्टकट करवा दिया यार बस। अच्छा दोस्तों, 120 के अंदर ये बच्चा आपको मिलेगा, ठीक है। 130 बोला, लेकिन दोस्तों फिर मुझे ऐसा महसूस हुआ कि यार नाना गोड फार्म पे 130 का ये नहीं होना चाहिए, वरना ये आपको बाहर 1.5 लाख रुपए दोस्तों इसकी आम डिमांड की जाती है, बल्कि बेचा और लिया जाता है 1.5 लाख के आसपास ये बच्चा। सिर्फ और सिर्फ नाना गोड फार्म पे दोस्तों आपके लिए बेहतरीन पैकेज सिर्फ और सिर्फ 1,20,000 का दोस्तों। कुर्बानी के दिनों में ये 2-2 लाख रुपए के, 1.5 लाख रुपए के दोस्तों मिन्नतों से लोग ले रहे और ख़रीद रहे होते हैं दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 1,20,000 के अंदर ये हैवी ब्रीडर अच्छे वजूद का बेहतरीन बना हुआ बच्चा आपको मिल रहा है, वो भी सिर्फ और सिर्फ 4 दांत के अंदर बिल्कुल जवान दोस्तों। वजूद अभी इसने बनाया नहीं है, 4 दांत के बाद जब बकरा बनता है ना दोस्तों, वो अपना वजूद अपना हुस्न निखारता है। तो चलें दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया, बेहतरीन दोस्तों। ये भी वारे का सौदा है जिसको शौक करना है। चले भाई साहब, माशाल्लाह से माशाल्लाह, बहुत ही बेहतरीन चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ बकरी। अब बकरी की क्वालिटी चेक करें, बकरी के माशाल्लाह से स्ट्रक्चर के हवाले से देखते हैं दोस्तों, बिल्कुल खड़े वजूद की दोस्तों बकरी है माशाल्लाह। स्ट्रक्चर बहुत ही आला, बहुत बेहतरीन। फेस की तरफ आएंगे दोस्तों, माशाल्लाह से बिल्कुल तोता फेस के अंदर ये बकरी इस टाइम खड़ी है। नोज़ चेक करें, इसके होंठ चेक करें दोस्तों, बिल्कुल गुलाबी चंबा फेस आप इसको कह सकते हैं। बाकी माशाल्लाह से पाँव के अंदर भी इसने वाइट मोज़े लगाए हुए हैं और वजूद इसका बहुत प्यारा है। कानों की पट्टियाँ बेहतरीन है दोस्तों, ये देखिए माशाल्लाह से खूबसूरत और हुस्न से भरी है दोस्तों, बहुत ही प्यारी चीज़ आला। अच्छा वजूद भी देखें दोस्तों, माशाल्लाह से बिल्कुल ज़बरदस्त मुलायम जल्द की बच्ची है। हवाना देखें माशाल्लाह से, बड़े अच्छे लिबास की बकरी है माशाल्लाह से। अच्छा दुम की क्वालिटी देखें दोस्तों, खड़ी दुम नहीं है, सीधी है। ये भी बकरी की जो है क्वालिटी को एक शो कर रही होती है कि बकरी माशाल्लाह से अच्छे वजूद और अच्छी क्वालिटी और अच्छी ब्रीड की मालिक है। चलिए चलते हैं बाकी इसकी डिटेल की तरफ। भाई दांतों में क्या है ये? दोस्तों दांतों में 4, बिल्कुल जवान बकरी दोस्तों, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है। मैं आपको उस तरीके से डिफाइन नहीं कर पा रहा और ये कैमरा उस तरीके से शो नहीं कर पा रहा, नॉर्मल से कैमरा बड़े पिक्सल वाला नहीं है, लेकिन दोस्तों बकरी बहुत प्यारी खूबसूरत बकरी है। चलिए जी, क्या क्रॉस के हवाले से क्या कहानी है? 1 महीने की दोस्तों 1 महीने की क्रॉस है। अच्छा ये दूध इसका ये है, तो अब क्या दूध के अंदर क्या चल रही है? ये टाइम का 1.5 पाव के करीब। दोस्तों दूध अभी कम करना शुरू कर दिया है, तकरीबन 1.5 पाव इसका टाइम का दूध है, यानी दिन का तकरीबन 3 पाव के लगभग इसका दूध है। बाकी माशाल्लाह से 1 महीने से ऊपर तकरीबन इसकी क्रॉसिंग के हो चुके हैं। दूध अभी मुतवातर दूध जो है सुखाने की तरफ जा रही है। चलें जी, क्या कर रहे हैं भाई, इसके डिमांड बताओ। सिर्फ और सिर्फ 45,000। दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 45,000 के अंदर ये शाहकार, ये खूबसूरत, ये हुस्न की परी मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 45,000 के अंदर ये बकरी आपको नाना गोड फार्म पे दस्तयाब है। बहुत ही यार, बहुत ही बेहतरीन शौक वाली चीज़ आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों। इसकी ब्रीड भी इंशाल्लाह आई तो आप याद करेंगे कि चीज़ माशाल्लाह से आपने ली थी और ख़रीदी थी, उसको पाला है। बहुत ही ज़बरदस्त, शुक्रिया भाई। चलिए दोस्तों, माशाल्लाह से आपको एक और खूबसूरत सी पट तो नहीं है, खैर बकरी है, लेकिन वजूद उसका बिल्कुल पट की तरह लग रहा है। बिल्कुल जवान बकरी है माशाल्लाह से, बहुत ही प्यारी चीज़। डिटेल के हवाले से चलें दोस्तों, इसके मालूम करते हैं। हाँ भाई, दांतों में क्या है दोस्तों? दांतों में बिल्कुल 4, जवान बकरी, बिल्कुल यंग माशाल्लाह से, अच्छे स्ट्रक्चर की बकरी है माशाल्लाह से, बिल्कुल खड़े वजूद की बकरी है माशाल्लाह। और क्या क्रॉस है, खाली क्या है? ये 1 महीने की क्रॉस दोस्तों 1 महीने की क्रॉस है और हवाना तकरीबन इसका खुश कर चुका है। 1 महीने की दोस्तों ये क्रॉस बकरी है, खूबसूरत है माशाल्लाह से। आंखें चेक करें, वाइट आइज के अंदर नकोड़ा वगैरह देखें माशाल्लाह से अच्छा है। कान सींग देखें दोस्तों, चपटे और जुड़े हुए कानों के अंदर इस टाइम मौजूद है और अच्छी ब्रीड है दोस्तों। बहुत ही जैसे टॉप क्लासेस को कहें तो वो चीज़ नहीं है, लेकिन दोस्तों बेहतरीन घर के अंदर पालने और रखने वाली चीज़ है दोस्तों। चलें दोस्तों, चलते हैं अब इसकी कीमत की तरफ। क्या कर रहे हैं भाई? सिर्फ और सिर्फ 40,000 दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 40,000 के अंदर गरीबों को शौक करवाने वाला बंदा भी यहाँ मौजूद है दोस्तों। 40,000 के अंदर ये 1 महीने की क्रॉस बकरी आपको मिल रही है दोस्तों। हुस्न इसका खूबसूरत है माशाल्लाह से, आंखें अच्छी थी, निकोड़ा अच्छा, फेस अच्छा, कान अच्छे, सींग अच्छे माशाल्लाह से। बकरी थोड़ी सी आप मेहनत करें दोस्तों। अब जिस तरीके से ये क्रॉस है, अब ये खुराक के अंदर इजाफा चाहेगी आपसे, इसको लेके जाएं, थोड़ा अच्छी खुराक दें, अच्छा वजूद बनेगा इंशाल्लाह। ये डिलीवरी के टाइम भी दोस्तों अच्छा वजूद बना के कायम रखेगी, डिलीवरी भी इसकी अच्छी होगी और इंशाल्लाह बच्चे भी इसके डबल हड्डी के होंगे। बहुत ही बेहतरीन आला चीज़ आपको सिर्फ 40,000 के अंदर मिल रही है। चलें जी, शुक्रिया।
चलें जी दोस्तों, माशाल्लाह माशाल्लाह, आपको जहाँ इतने शौक करवाएं दोस्तों, वहाँ आपको एक और ये मक्खा चीना काले और वाइट स्पॉट के अंदर ये बकरी मैं आपको दिखा रहा हूँ। बहुत ही बड़ा वजूद बनाया हुआ है दोस्तों बकरी, माशाल्लाह से बंदे को बकरी ने पीछे छुपा दिया है, बहुत ही ज़बरदस्त। ये देखें। अच्छा, अब ऐसी बकरी ना दोस्तों थोड़ा सा करीब जाके बनता है, ऐसी चीज़ शौक वाली चीज़ होती है दोस्तों, शो ऑफ इसका लाजमी बनता है। बकरी का स्ट्रक्चर चेक करें दोस्तों, माशाल्लाह से हवाना खाली हो चुका है इसका। पॉइंटों के अंदर देखें, दुम से शुरू करते हैं दोस्तों। यूँ सीधी दुम है, देखें, यूँ खड़ी दुम नहीं है, बिल्कुल सीधी दुम है दोस्तों। ये इसकी एक क्वालिटी की एक इसके अंदर एक अच्छी चीज़ होती है। बाकी वजूद इसने बहुत अच्छा बनाया हुआ है। फेस चेक करें, सींग चेक करें दोस्तों, बिल्कुल जुड़े हुए सींग, झालर वगैरह बहुत अच्छी इसकी, कानों की पट्टियाँ बहुत ज़बरदस्त, आला चौड़ी, माशाल्लाह से निकोड़ा वगैरह अच्छा बना हुआ है बकरी ने। अच्छा, कितने महीने की क्रॉस बता रहे हैं भाई? ये 2.5 महीने की दोस्तों 2.5 महीने की क्रॉस बकरी है। लेकिन इन्होंने जब मुझे बोला ना 2.5 महीने की, तो अब थोड़ा सा मैं ऊपर आने की तरफ मजबूर हो चुका हूँ। बकरी ने दोस्तों 2.5 महीने के अंदर बहुत अच्छा बड़ा पेट बना लिया दोस्तों माशाल्लाह से। और ये हवा वगैरह पानी वानी कुछ भी नहीं है दोस्तों, माशाल्लाह से भरा वजूद, बड़ा पेट है, अच्छे वजूद की, माशाल्लाह से दूध खाली कर चुकी है। ये बेहतरीन चीज़ है माशाल्लाह दोस्तों। 2 बच्चे तो लाजमी है, लेकिन कुदरती बात है अगर 3 भी आ जाते हैं तो दोस्तों ये आसरा नहीं करती बकरियाँ माशाल्लाह से। ये 3-3, 4-4 बच्चों देने में कोई बिल्कुल आसरा नहीं है, अच्छी चीज़ है। अच्छा, दांतों में क्या है ये? दांतों में 4 है दोस्तों, दांतों में ये 4 है, बहुत ही ज़बरदस्त आला चीज़ और शौक की चीज़ आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों। चलें आप चलते हैं जी कीमत की तरफ। क्या कर रहे हैं जी कीमत की इसकी? सिर्फ और सिर्फ 75। या दोस्तों 75,000 के अंदर इस वजूद की बकरी दोस्तों। मैं तो ये समझता था कि कम से कम 90 लाख 90 85 ये करेंगे, लेकिन दोस्तों नानक गोल्ड फार्म बिल्कुल वो काम नहीं करता जो लोग करते हैं। सिर्फ और सिर्फ 75,000 के अंदर ये बकरी दोस्तों आपको मिलने वाली है, बहुत ही आला शौक की चीज़ माशाल्लाह से, बहुत ज़बरदस्त। कराची में डिलीवरी फ्री है दोस्तों, बाहर वाले जो कराची से बाहर वाले वो चार्जेस देंगे, माल पहुंच जाएगा। माल इनका दोस्तों तकरीबन सिंध के अंदर, पंजाब के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर सप्लाई हो रहा है, बहुत ही ज़बरदस्त। चलें जी, शुक्रिया। चलें जी दोस्तों, माशाल्लाह से आपको हुसन की शहज़ादी दिखा रहा हूँ। वैसे तो आपने मक्का चीनियों का शौक़ किया होगा, आपने देखा भी होगा, लोगों ने रखा भी है। तो दोस्तों ये एक अनोखी स्ट्रक्चर, अनोखी ब्रीड, अनोखी किस्म की मैं आपको मक्का चीनी बकरी दिखा रहा हूँ दोस्तों। बहुत ही कम दोस्तों इस ब्रीड के अंदर, इस नस्ल के अंदर और इस वजूद के अंदर ये बकरियाँ होती हैं। अच्छा, कलर थोड़ा मैच हो रहा है क्योंकि कपड़े भी उसके ब्राउन है, बकरी भी जो है ना वो ब्राउन मक्का चीनी है, तो कलर थोड़ा थोड़ा मैच कर रहा है। तो अभी थोड़ा सा मैं आपको, क्योंकि कंट्रास्ट नहीं है ना, कंट्रास्ट में जब होती ही चीज़ तो वो ज़्यादा शो हो रही होती है। तो चलो दोस्तों, अब मैं बकरी आपको पास से शो करा रहा हूँ। फेस चेक करें दोस्तों, माशाल्लाह से 5 फेस की बकरी है ये, बहुत ही आला चीज़ माशाल्लाह माशाल्लाह। स्ट्रक्चर चेक करें, वजूद चेक करें, खड़े वजूद की, खड़े बदन की बकरी है दोस्तों माशाल्लाह से। दुम भी देखें दोस्तों, माशाल्लाह से सीधी दुम, बेहतरीन चीज़ माशाल्लाह माशाल्लाह। कानों की पट्टियाँ चेक करें, झालर चेक करें दोस्तों, आँखें बिल्कुल होए रोब वाली चीज़ है दोस्तों, शौक वाली चीज़, रोब वाली चीज़ आपको दिखा रहा हूँ माशाल्लाह से। चलें जी, अभी चलते हैं इसकी डिटेल की तरफ। दांतों में क्या है भाई साहब? 4 है दोस्तों, दांतों में ये 4 है। और अब क्या खाली क्रॉस का क्या कहानी है? ये 1 महीने की क्रॉस दोस्तों 1 महीने की ये बकरी इस टाइम क्रॉस खड़ी है। सेकंड टाइमर है क्या है ये? फर्स्ट टाइम है दोस्तों फर्स्ट टाइमर है, बट इससे पहले ब्याज नहीं है इसका, 1 महीने की क्रॉस है ये। अच्छा, क्या भाई डिमांड वगैरह बताओ आप? 70,000। दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 70,000 के अंदर दोस्तों ये नस्ल, ये ब्रीड आपको मिलेगी दोस्तों। ये बाकी भी आप देखते सुनते होंगे दोस्तों, ये चीज़ जिसके पास हो वो कम से कम दोस्तों 80 85 90 से ऊपर की बातें कर रहा होता है। सिर्फ और सिर्फ कितने की? 70,000 की। नाना गोल्ड फार्म पे दोस्तों ये असली नस्ली माल आपको 70,000 रुपये की ये पट आपको मिल रही है, और 1 महीने की क्रॉस, ज़बरदस्त ही आला चीज़। ये देखें, चाल चेक करें दोस्तों, माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त आला चीज़, बेहतरीन। चलें जी दोस्तों, माशाल्लाह से आपको इस खूबसूरत और बेहतरीन माल का शौक़ करवाया गया दोस्तों। उम्मीद है इंशाल्लाह आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। बहुत ही खूबसूरत चीज़ें दोस्तों, बहुत ही आला चीज़, बहुत ही नस्ली माल आपको दिखाया गया, और आप भी वीडियो आपने देखी होगी, इंशाल्लाह आपको मज़ा आया होगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाजमी चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अपना और अपने प्यारों का बहुत सा ख्याल रखिएगा दोस्तों। मिलते हैं अगले व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।